हेलो गाइस, क्या आप लोगों को पता है कि यॉर्निंग हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यॉर्निंग इंपॉर्टेंट कैसे? तो गाइस चलो आज मेरी मदद से जानते हैं। तो गाइस यॉर्निंग हमारे लिए इसीलिए इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि जब हम लोग थके हुए होते हैं या फिर बोर होते हैं तो गाइस हम लोग अच्छे से सांस नहीं लेते, मतलब थोड़ा सा अच्छे से सांस नहीं लेते हैं और इसीलिए हम यॉर्न करते हैं। ये बॉडी का सिग्नल होता है हमें बताने का कि हम लोग अच्छे से सांस नहीं ले रहे। और गाइस जब हम लोग यॉर्न करते हैं ना, तब हमारे अंदर एक बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन हमारे ब्लड में चली जाती है, जिसके कारण वो हमारे ब्लड को हेल्प करती है। तो गाइस बाय बाय, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।